दोस्तों, आज का रात्रि सुविचार। सपनों से प्यार करने वालों को अक्सर रात को नींद नहीं आती। सपनों से प्यार करने वालों को अक्सर रात को नींद नहीं आती। जिन्हें सपना देखना अच्छा लगता है उन्हें रात छोटी लगती है। जिन्हें सपना देखना अच्छा लगता है उन्हें रात छोटी लगती है, और जिन्हें पूरा करना अच्छा लगता है उन्हें दिन छोटा लगता है, और जिन्हें पूरा करना अच्छा लगता है उन्हें दिन छोटा लगता है। गुड नाइट दोस्तों, शुभ रात्रि, अपना ख्याल रखना।